एट नाइन काविंद्र चौहान के साथ। गुड इवनिंग एंड वेलकम टू भारत एट नाइन व्यूअर्स। इन दिस शार्प इवनिंग आई एम गोइंग टू एक्सपोज द बिगेस्ट नेक्सस व्हिच इज गोइंग ऑन इन उड़ीसा। इन उड़ीसा मिनिस्टर प्लस क्रिमिनल्स आर हिटिंग द स्ट्रीट्स, किलिंग विमेन एंड नोबडी इज टॉकिंग अबाउट देम। द होल कंट्रीज मीडिया इज साइलेंट बट आई वोंट। आई हैव प्रॉमिस्ड टू द पीपल ऑफ उड़ीसा दैट आई वोंट बी साइलेंट एंड टुडे आई एम गोइंग टू एक्सपोज the biggest murder mystery which is going on in Odisha, but I am going to make it a national campaign. I'll not be silent. I don't care about the language barriers. I don't care if I speak English, Odia, if I speak Hindi. I don't care about the language. But I want to say tonight that viewers in Odisha, police plus a person called Govind Sahu plus Minister of State Home Devashankar Mishra plus BJD government are equal to killing of a woman called Mamita Mehar. सबसे बड़ी न्यूज है ये देश, लेकिन इस पर कुछ मीडिया कर्मी शांत है। They are totally silent. और दर्शकों, इस पूरी घटना को लेकर लगातार भारत एट नाइन इस पर एक्सपोज करेगा। ये नेशनल कैंपेन बनेगा, नेशनल न्यूज बनेगी। दर्शकों, ममिता मेहर नाम की एक लड़की, उसकी लाश मिली थी कल एक स्टेडियम में, जो स्टेडियम बन रहा था वहां पर उसकी लाश मिलती है। वो लड़की 8 अक्टूबर से घर से लापता थी। 13 अक्टूबर को एफआईआर होती है, 14 अक्टूबर को गोविंद साहू को गिरफ्तार किया जाता है, 17 अक्टूबर को गोविंद साहू भाग जाता है पुलिस कस्टडी से, और 19 अक्टूबर को उसकी लाश मिलती है। दिस इज द टाइम लाइन। दर्शकों, ममिता मेहर एक टीचर जो कि सनशाइन पब्लिक स्कूल इंग्लिश मीडियम उसमें पढ़ाया करती थी। उसके स्कूल का जो संचालक था, जो ओनर था, उसका नाम था गोविंद साहू, एंड ही इज द सेम पर्सन हु मर्डर्ड हर एंड द होल कंट्री इज साइलेंट। आई डोंट नो व्हाई। Viewers, I don't care about the language barriers, and we should not. It's not about what's going on in Odisha, or it's going on in Uttar Pradesh, it's going on in Madhya Pradesh, it's going on in Maharashtra. But the thing is, a woman was brutally murdered by this nexus. Politicians plus criminals, they murdered a woman, and I have questions tonight. I want to ask that why police gave a warm welcome, they made the hospitality of highest level to this Govind Sahu when they have arrested him on 14th of October. So what the police was doing from 14th of October to 17th of October when he fled the police station, in these 4 days, what was going on in police station? Have they not asked any question? Have they not interrogated? What was they doing? What were they doing? Have not they interrogated Govind Sahu? Have not they asked questions that what he did with Mamita Mehar? And viewers, it's so absurd to say that on 19th of October, dead body of Mamita Mehar was found on a construction site, and that was a stadium. And after the dead body was found, later that evening, that is yesterday, police arrested Govind Sahu. And police said in a statement that Govind Sahu admitted his crime, and he said that he murdered Mamita Mehar in a car while he was taking her back on 8th of October. But viewers, I have questions, and I'll raise that. Why was police silent, and what was the questions police asked
from Govind Sahu when was he in police custody from 14th of October till 17th of October? What hospitality police was giving to him? Police arrested him? Police haven't asked him questions? Why Govind Sahu didn't answer them that he killed her? And when he fled away, police arrested him again in the late evening of 19th of October. That's so absurd. I don't know what is going on in Odisha and why people are silent. If you are silent on Odisha's matter, you need not to talk about the matters going on in Uttar Pradesh or Madhya Pradesh. Odisha is also in India. If there is a government who is supporting criminals like this, if there is a government called BJP government who is ruling in Odisha, and they are giving an umbrella cup to the criminals, and if the media persons sitting in Delhi didn't care about it, if they all care is about Priyanka Gandhi, where she is going today, where she is going tomorrow, do we not be responsible enough to do reporting? What's going on in Odisha? We need to ask. Viewers, in my program Bharat at 9, I have made it a national campaign and I won't be silent till I put these two people who are the captain and the player. The player is Govind Sahu, the captain is Deepak Shankar Mishra, who is Minister of State Home. Mamita needs justice. It's not about Odisha. It's not about the people living in Odisha. They should raise the voice. But all over the India, it should be an agenda. It should be all over. Outrage should be all over in India, not in Odisha. A woman, a lady was brutally murdered in Odisha, and we are all silent. It's a nexus. Police, Balangir police, I want to ask you questions. If you are hearing me, I want to ask you tonight, what were you doing when Govind Sahu was in your custody? Are you treating him with chai, coffee? Are you treating him with lunch, dinner? What kind of interrogation have you done? If it's all about language barriers, I don't care about it. I just want the people of this country to understand that a lady was brutally murdered in Odisha. And she was murdered just because of a nexus between politicians, between criminals, between police. A lady was murdered. And there's a package in Hindi. There's a news report in Hindi. I want you to see it. There's a package on the screen. में अब क्रांति की हवा उठ चली है। उड़ीसा में लगातार होते महिलाओं पर अपराध को लेकर अब आवाज बुलंद होने लगी है। बीते दिनों ममिता मेहर नाम की एक 24 साल की लड़की जो 8 अक्टूबर को अपने घर से निकली थी कि वो जा रही है किसी मीटिंग में, लेकिन क्या पता था कि वो आखिरी दफा इस घर से निकल रही है। उस घर से निकलने के बाद वो कभी वापस घर नहीं लौटी और कल यानी 19 तारीख को उसकी जली हुई लाश मिली। दरअसल इस पूरे मामले को लेकर जो नाम सामने आया वो है गोविंद साहू का नाम। गोविंद साहू एक स्कूल चलाता है। इस स्कूल का नाम है सनशाइन इंग्लिश मीडियम स्कूल। कहने को तो इस स्कूल में शिक्षा दी जाती है, लेकिन गोविंद साहू के इरादे दरअसल कुछ और ही है। शिक्षा की आड़ में वो सबसे बड़ा अधर्म कर रहा था। गोविंद साहू के लिए कहा जाता है कि वो यहाँ पर एक सेक्स रैकेट चला रहा था। ये गोविंद साहू यहाँ पर महिलाओं को लेकर एक सेक्स रैकेट चलाता था और जो इसके खिलाफ आवाज उठाता था उसकी आवाज यूं ही दबा दी जाती थी। अब ममिता मेहर का मुद्दा
जब उड़ीसा से निकलकर धीरे धीरे नेशनल मीडिया पर भी आ चुका है। ममता मेहर का मुद्दा अब जब धीरे धीरे एक नेशनल कैंपेन की शक्ल ले चुका है, ममता मेहर का मुद्दा अब भारत एट नाइन का सबसे बड़ा मुद्दा बन चुका है, तो ऐसे में उड़ीसा में हलचल है, तो ऐसे में बीजेडी सरकार के अंदर हलचल है। हलचल इसलिए है क्योंकि इस पूरे मामले में अब जो नाम सामने आ रहा है वो एक मंत्री का नाम है, राजनीति भी इसमें लिप्त नजर आती है, और मंत्री कोई और नहीं बल्कि गृह मंत्री दिव्य शंकर मिश्रा हैं। ये वही दिव्य शंकर मिश्रा हैं जो बीते कुछ समय पहले गोविंद साहू को बड़ा तारीफों का उनकी पुल बांधते नजर आए थे। वो लगातार कहते नजर आए थे कि गोविंद साहू तो एक शिक्षाविद है, गोविंद साहू तो एक स्कूल चलाता है, गोविंद साहू तो छात्रों को शिक्षा देता है। लेकिन वो मंत्री जी बताना भूल गए कि इन सब की आड़ में गोविंद साहू दरअसल क्या करता है। गोविंद साहू पर लगातार आरोप लग रहे हैं कि उनके ऊपर राजनीतिक संरक्षण है जिसकी वजह से वो आ रहे हैं। इससे पहले आपको बता दें कि 17 अक्टूबर को उनकी गिरफ्तारी के बाद वो थाने से फरार हो गए थे। ये महालिंग का कलाहांडी थाना था जहां पर इनको रखा गया था, लेकिन ये वहां से भी फरार हो गए। फरार कैसे हुए इसको लेकर पुलिस वालों पर गाज गिरी और 3 पुलिस वालों को सस्पेंड कर दिया गया। हालांकि लाश मिलने के बाद 19 अक्टूबर को इनको शाम को गिरफ्तार कर लिया गया, और गिरफ्तारी के बाद गोविंद साहू ने बताया है कि उन्होंने ममता मेहर की कार में हत्या की थी। वो ममता मेहर को 8 अक्टूबर को कार में लेकर गए थे और वापस आते वक्त उन्होंने ममता मेहर की दर्दनाक हत्या कर दी। इस पूरे मामले पर अब राजनीति गर्मा गई है, जहां एक तरफ कांग्रेस भी अब खिलाफ में है तो बीजेपी ने भी मोर्चा खोल दिया है। दोनों ही राजनीतिक पार्टियां बीजेडी के मंत्री दिव्य शंकर मिश्रा का इस्तीफा मांग रही हैं। वो कह रही हैं कि दिव्य शंकर मिश्रा को बर्खास्त किया जाना चाहिए। लेकिन आज भारत एट नाइन में सवाल ये है कि आखिर क्यों इतनी बड़ी नृशंस हत्या को लेकर सब शांत हैं, इतनी बड़ी हत्या को लेकर जिसमें राजनीतिक इन्वॉल्वमेंट भी है, जिसमें इतने बड़े लोग शामिल हैं, जिसमें खुद गृह राज्य मंत्री शामिल हैं। तो ऐसे में यहाँ पर जब राज्य का गृह मंत्री इस पूरे मामले में शामिल है, फिर भी मीडिया शांत क्यों है, फिर भी मीडिया चुप क्यों है, इसको लेकर अभी तक कुछ भी जवाब बीजेडी की तरफ से नहीं आ रहा है। सिर्फ जांच का झुनझुना है जो जनता को पकड़ाया गया है, लेकिन ममता मेहर की आवाज को जो दबाने का काम इन लोगों के द्वारा किया गया है, इस आवाज को अब महज उड़ीसा तक ही सीमित नहीं रखा जाएगा। भारत एट नाइन की टीम ने फैसला लिया कि इस आवाज को अब बुलंद किया जाएगा, क्योंकि भाषाओं की बंदिश हमें रोक नहीं सकती। भाषाओं की बंदिशों के चलते भारत की एक बेटी के साथ जो अन्याय हुआ है उसको न्याय दिलाना भी भारत का ही काम है। ऐसे में भारत एट नाइन ने एक बड़ी मुहिम को अपना हिस्सा बना लिया है, और भारत एट नाइन में ममता मेहर को इंसाफ दिलाने की एक मुहिम चल पड़ी है, जब तक गोविंद साहू को अपने किए की सजा नहीं मिल जाती। इसके साथ ही इस मामले में लिप्त जो लोग हैं, इस मामले में लिप्त जो कैप्टन है, जब तक उसको सजा नहीं मिल जाती तब तक भारत एट नाइन अपनी मुहिम को रोकेगा नहीं। कई लोगों ने कहा है कि भारत एट नाइन की इस मुहिम पर कोई असर नहीं होगा, क्योंकि उड़ीसा में भाषाई बदलाव है, लेकिन भारत एट नाइन कहता है कि भारत में हो रही इस तरीके की कोई भी घटना पर बोलना हमारा पत्रकारिता का धर्म है। तो ऐसे में भारत एट नाइन अब ममता मेहर की आवाज को बुलंद करने जा रहा है और इसको एक नेशनल कैंपेन की शक्ल देने जा रहा है, और इस कैंपेन के जरिए जो भी राजनीतिक संरक्षण गोविंद साहू को मिला है उसको तोड़ेंगे, इन बंदिशों को तोड़ेंगे, इस भाषाई बंदिश को तोड़ेंगे, और जो गुनहगार हैं उनको सलाखों के पीछे तक पहुंचाएंगे। इस मुहिम का नतीजा होगा कि जो राजनीतिक पटल पर जो बड़े लोग बैठे हैं, जो मंत्री बैठे हैं, जो सोचते हैं कि उड़ीसा का मसला उड़ीसा में ही सुलझा लिया जाएगा, उड़ीसा का मसला तो उड़ीसा में ही सुलझ जाएगा क्योंकि यहाँ पर तो उनकी सरकार है, तो उनके लिए ये चेतावनी है कि अब ज़्यादा दिन नहीं चलेगा, ज़्यादा दिन ये सब कुछ नहीं चल पाएगा, क्योंकि भारत एट नाइन ने इस मुहिम को चला दिया है। अब नेशनल कैंपेन भारत एट नाइन में चलेगा, जिसमें ममता मेहर को इंसाफ दिलाने की बात की जाएगी, और गोविंद साहू
जो राजनीतिक संरक्षण लेकर मंत्रियों की गोद में बैठा है, उसके लिए भी सीधी चेतावनी है कि ज्यादा दिन खुला घूम नहीं पाओगे। और इसके साथ ही जो मंत्री, जो कैबिनेट के लोग, जो सरकार के लोग इस पूरे मामले पर गोविंद साहू को बचाने का लगातार प्रयास कर रहे हैं, वो भी अब बख्शे नहीं जाएंगे, उनको भी छोड़ा नहीं जाएगा। लगातार इस मामले को लेकर भारत एट नाइन की टीम रिसर्च कर रही है, लगातार कई खुलासे किए जाएंगे और सबसे पहले भारत एट नाइन पर इस खुलासे को अंजाम दिया जाएगा। और जो लोग ममिता मेहर की नृशंस हत्या में शामिल हैं, उनको बख्शा नहीं जाएगा। और जब सभी लोग जिन्होंने ममिता मेहर को जिंदगी उसकी छीनी है, जब तक वो लोग जेल की सलाखों के पीछे नहीं जाएंगे, जब तक इस अन्याय पर न्याय नहीं होगा, तब तक भारत एट नाइन चुप नहीं बैठेगा। और भारत एट नाइन पर ममिता मेहर को इंसाफ दिलाने की मुहिम यूं ही चलती रहेगी। गोविंद साहू जो शिक्षाविद के नाम पर बड़े अत्याचार कर रहा था, जो आपराधिक काम कर रहा था, जो सेक्स रैकेट चला रहा था, आखिर वो किसके कहने पर चला रहा था, इसका खुलासा भी भारत एट नाइन पर किया जाएगा। कौन वो पुलिस वाले थे जिन्होंने गोविंद साहू की भागने में मदद की, इसका खुलासा भी किया जाएगा। और साथ ही साथ क्या एसपी जवाब देंगे कि किस तरीके से गोविंद साहू वहां से भागा, और भागा तो क्या उसने सबूतों को मिटाने की कोशिश नहीं की, इन सभी पर जवाब लिया जाएगा भारत एट नाइन में। ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज वर्ल्ड इंडिया। And as I have promised to the people of Odisha that I won't be silent, that I won't stop till these two people, Debishankar Mishra and Govind Sahu, gets what they deserve. If they think that political and criminal nexus can save them, they are fools. Fools of the highest level. Because this time, their brother, one of their brother from Delhi media, from national media, have entered, have taken up the issue. This is all for the Odissean people. And as I have said, that language is not a barrier for me, and not for the people of Odisha, I know this. And so for my other viewers, the Hindi viewers, I'll speak in Hindi from now. दर्शकों, उड़ीसा की ये पूरी खबर। उड़ीसा में एक ममिता मेहर नाम की 24 साल की एक लड़की, जिसके सपने थे, जो उड़ना चाहती थी, जो आगे कुछ करना चाहती थी, जो अपनी फैमिली का पेट पालती थी, अपनी फैमिली में कमाने वाली थी, उसको दर्शकों मंत्री, पुलिस, क्रिमिनल, एक बीजेडी पार्टी, सबने मिलकर, सबने साजिश रचकर, सभी ने षड्यंत्र रचकर उसकी निर्मम हत्या कर दी। 8 अक्टूबर को ममिता मेहर घर से बाहर जाती है, 13 अक्टूबर को एफआईआर होती है, 14 अक्टूबर को गोविंद साहू नाम का एक संचालक जो स्कूल चलाता था, जिसमें ममिता मेहर पढ़ाया करती थी, उसको गिरफ्तार किया जाता है। 14 तारीख से लेकर 17 तारीख तक बालांगीर पुलिस उसको वहां पर रखती है। 17 तारीख को अचानक से, फिर अ मैजिकल मोमेंट, इन अ हॉचपॉच पुलिस स्टेशन से वो फरार हो जाता है। 17th को फरार होता है, 18th को वेट होता है, 19th को एक स्टेडियम से लाश मिलती है। लाश होती है ममिता मेहर की। 19th को लाश मिली दिन में, इवनिंग में एक बार फिर गोविंद साहू मिली। गोविंद साहू को पुलिस लेकर आई, पूछताछ की, एंड बूम, उसने कहा कि उसने मर्डर किया था 8th of October को कहार में। तो बालांगीर पुलिस से आज पूरा उड़ीसा पूछ रहा है कि 17 तारीख तक, 14 से 17 तारीख तक बालांगीर पुलिस जवाब दे कि 14 से 17 तक जब गोविंद साहू को रखा था तो क्या उससे सवाल नहीं किया, क्या सिर्फ चाय, नाश्ता, पापड़ी, कोल्ड ड्रिंक, सॉफ्ट ड्रिंक्स, हार्ड ड्रिंक्स, सिर्फ यही चलता रहा था। वही गोविंद साहू जिसने 8 अक्टूबर को हत्या की थी, आज 20 अक्टूबर को जब वो कबूल कर रहा है, तो उसने 14 से 17 तक ये क्यों नहीं कबूला?
ये एक बड़ा सवाल है। हत्या गोविंद साहू ने ही की थी और वो आज कह रहा है कि उसने 8 अक्टूबर को हत्या की थी। तो 14 से 17 तारीख तक जब वो पुलिस कस्टडी में था तब पुलिस को उसने ये क्यों नहीं बताया? यही चीज है जो उड़ीसा की मीडिया पूछना भूल रही है। और मैं उड़ीसा की अपनी मीडिया के भाइयों बहनों से कहना चाहता हूं कि आप ये पूछिए, उनके आगे माइक लगाइए, डोंट स्पेयर देम। एंड दिस मिनिस्टर देवशंकर मिश्रा, इसको पकड़िए, इसके सामने माइक रखिए एंड आस्क हिम कि ये सपोर्ट क्यों कर रहा था, लगातार सपोर्ट कर रहा था। और इस पुलिस से पूछिए, बलांगीर पुलिस से, किसने गोविंद साहू का मोबाइल इंटेरोगेट किया या नहीं किया? नहीं किया तो क्यों नहीं किया? इफ नॉट व्हाई नॉट? दर्शकों, ये बहुत बड़ी बहुत बड़ी बहुत बड़ी एक षड्यंत्र की कहानी है। ये नेक्सस तो हम लोग मूवीज में देखते थे जहां पर मिनिस्टर्स इन्वॉल्व होते थे, क्रिमिनल्स इन्वॉल्व होते थे, पूरी एक मिनिस्ट्री, पूरी एक गवर्नमेंट इन्वॉल्व होती थी। आज हम असलियत में देख रहे हैं, दर्शकों, सेक्स रैकेट चलता था। सेक्स रैकेट, इसी सेक्स रैकेट को चलाता था गोविंद साहू। और इसके बारे में पता चल गया था ममिता मेहर को और वो जान गई थी, वो पोल खोलने वाली थी। शी वॉज अबाउट टू एक्सपोज दिस मैन कॉल्ड गोविंद साहू एंड देन दे मर्डर्ड। पुलिस क्या कर रही थी? हाथ में हाथ धरकर बैठी थी क्या? दिस इज वॉट उड़ीसा मीडिया इज मिसिंग। उड़ीसा मीडिया के अपने भाइयों और बहनों से कहना चाहूंगा, पुट योर माइक्स आउट, पूछो देवशंकर मिश्रा से कि गृह मंत्री हो राज्य के और बेटियों को मरवाते हो, पूछो बलांगीर पुलिस से क्या आप भगत करते हो क्रिमिनल्स की। दिस इज टोटली एब्सर्ड, टोटली एब्सर्ड। मैं थक गया हूं इस तरीके की खबरों को कहते कहते, सुनाते सुनाते। आए दिन देश में बलात्कार की खबरें, आए दिन देश में बेटियों पर हमले, बेटियों की हत्या, महिलाओं की हत्या। दिस शुड स्टॉप। उड़ीसा में एक बेटी की हत्या होती है, पुलिस अपराधी की आवभगत करती है, मंत्री इन्वॉल्व है, बीजेडी पार्टी शांत। टेप लगा है, लेकिन मैं वादा करता हूं अपने उड़ीसा के लोगों से कि मैं शांत बैठने वालों में से हूं नहीं। जो मेरे जर्नलिस्टिक इतिहास को जानते हैं, दे नो कि मैं क्या कर सकता हूं और क्या करता हूं। भारत एट नाइन में लगातार इसी तरीके से मुद्दे को उठाता रहूंगा, इसी तरीके से बातचीत करता रहूंगा और इसी तरीके से चर्चा होती रहेगी। यह कार्यक्रम इसी तरीके से चलता रहेगा जब तक दिव्य शंकर मिश्रा को वो नहीं मिल जाता जो वो डिजर्व करते हैं और गोविंद साहू को जब तक सजा नहीं मिल जाती। आज के लिए इस कार्यक्रम में इतना ही, कल एक बार फिर आपसे मुलाकात करूंगा और इसी मुद्दे पर बात करूंगा एंड आई विल एक्सपोज मोर ऑफ द थिंग्स। कल एक बार फिर खुलासा करेंगे, कल एक बार फिर सवाल पूछेंगे। तब तक के लिए इतना ही, शुक्रिया।